सब्सक्राइब कीजिए अनिस हेल्थ यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं हेल्थ से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। स्वागत है दोस्तों आपका अनिस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम तो चुबडी सिरप के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पे पहली बार आया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को भी ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं चुबडी सिरप के यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं इस बारे में। सबसे पहले आपको बता दूं, आप जब भी चुबडी सिरप का यूज़ करें तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही करें, क्योंकि दोस्तों यह तो एक शेड्यूल जी ड्रग है और इसके ऊपर तो वार्निंग भी लिखी हुई है, इट इज़ डेंजरस टू टेक दिस प्रिपरेशन एक्सेप्ट अंडर द मेडिकल सुपरविज़न। यानी कि इसको आपको तो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही ख़रीदना होता है और डॉक्टर के बताए हुए तरीके पर ही आपको इसको इस्तेमाल करना पड़ता है। चलिए दोस्तों इसके यूजेस देख लेते हैं। दोस्तों जैसा कि इसके नाम से ही आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये क्या चीज़ में इसका इस्तेमाल होता है। उसी के साथ साथ जो इसके ऊपर डायग्राम दी हुई है उससे भी एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका इस्तेमाल किस चीज़ में किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल है तो खांसी में किया जाता है, यानी कि अगर आपको खांसी आ रही है, बलगम वाली खांसी हो या सूखी खांसी हो, तो उस कंडीशन में आपको इस सिरप का इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ही बढ़िया इसका रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको खांसी आने की वजह से नींद नहीं लग रही है तो आप उस कंडीशन में भी इस सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया इसका रिज़ल्ट देखने को मिला है। और दोस्तों ये तो एक मल्टीनेशनल कंपनी एबॉट का ब्रांड है कि अगर हम 100 ml पैक की प्राइस की बात करें तो 95 रुपये इसकी प्राइस होती है। चलिए इसके साइड इफ़ेक्ट भी देख लेते हैं। साइड इफ़ेक्ट की अगर बात करें तो इससे आपको नौशा हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, डिस्पेप्सिया, डिजीनेस, उसी के साथ साथ नींद बहुत आ सकती है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट। इसके डोज की अगर हम बात करें तो 5 ml दिन में से 2 बार या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के बाद इसका डोज आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू चुबडी सिरप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आपकी दुआओं में मुझे याद रखिए।